हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर गया हूँ न्यू टॉपिक। तो जिसके अंदर मैं बताऊंगा कि 226 एम यानी रोटरी हैमर मशीन की फील्ड कॉइल कैसे निकालते हैं। तो सबसे पहले दो स्क्रू होते हैं, तो हम इसको स्क्रू टाइट स्क्रू की सहायता से हम इसको खोल लेंगे यानी कि बाहर निकाल लेंगे। फिर पीछे से इसकी यू टाइप पत्ती को हम बाहर निकाल लेंगे टेस्टर की सहायता से, जो कि बिल्कुल ईजिली ही रिमूव हो जाती है। जो कि इस तरीके से हमने निकाल लिया दोनों तरफ से। निकालने के बाद अब हम इसको हल्के हल्के हाथ से ठोकेंगे तो ये इजीली रिमूव हो जाती है। आप देख सकते हो कि आसानी से निकल चुकी है।